दोस्तों मेरा YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। ये दोस्तों आज हम मसाला पीसने वाला मशीन बनाएंगे दोस्तों। इस मदद से ये एक पुराना था दोस्तों, तो पुराना हम ले लिए हैं। और ये देखिए PPC पाइप है, और ये बड़ा वाला PPC पाइप होता है ना, उसको काट के और सीधा करके हम ऐसे करके बनाए हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये एक ठो काट के इसका बराबर के काट के और इसे एकदम गोल कर लिया है, इसमें जैसे अट जाए। और इसमें भूर कर लिया दोस्तों, इस मोटर के नाप के। ये मोटर जो अंदर अट जाएगा, इस तरह से नाप के कर लेना है। कंपास से नाप लीजिएगा दोस्तों तो अच्छा रहेगा नाप के। और ये देखिए दोस्तों, नट सेट करने वाला है, तो इसमें हम नट सेट करने वाला 2 भूर कर दिए हैं, जैसे मजबूत रहेगा दोस्तों। तो ये हो गया। अब बात रह गया इसका दोस्तों, इसमें ये तो इस तरह से इसमें सेट नहीं होगा। तो इसके सेट करने के लिए हमने ये एक लिया है, क्योंकि इसका डोंगल भी आता है दोस्तों, ऊपर से लगाने वाला और चलाने वाला, तो वो मुझे नहीं मिला, तो इसलिए मैंने वो छोड़ दिया। और दोस्तों ये मोटर आपके पास जितना पैसा मिलेगा उतना में ले लेना दोस्तों। ये तो 50 रुपये में लिया था दोस्तों, कवारा में से। ये अच्छा, ये 50 रुपये में मिल गया था दोस्तों। और ये तो नहीं मिला इसका, ये यहाँ पर चलाने वाला चक्की, तो हम यही लगा देते हैं दोस्तों। इसमें इस तरह से लगा देना है। इस तरह से लगा देने बाद इसमें हम गुल्ले के साट देंगे, और ऊपर से ये मोटर ऐसे करके सेट कर देंगे। ये सब सिस्टम इसका अंदर रहेगा दोस्तों। तब पहले इसको हम पूरा सीधा करके पहले फेविक्विक से साट लेते हैं, और फिर ग्लू गन से इसे अच्छा से मोट कर देंगे, सेफ्टी कर देंगे एकदम, जैसे टूटे ना। तो चलिए दोस्तों, इसे हम पहले फेविक्विक से साटते हैं। आप पूरा सीधा करके मिला के साट लीजिएगा, पूरा सीधा करके मिला के साट लीजिएगा दोस्तों। पहले इस पर लगा देते हैं। अब इसको ऐसे करके पूरा सीधा से साट लेना है। सीधा से साटने के बाद इसमें सट गया। अब यहाँ से हल्का हल्का लगा देते हैं फेविक्विक। इसे हम चिपका लेते हैं अच्छा से। तो देखिए दोस्तों, इसे हम सट लेते हैं ग्लू गन से अच्छा से। फेविक्विक से चिपका दिया, अब ग्लू गन से साट लेते हैं दोस्तों। इसे ग्लू गन से अच्छा से मजबूत करके साट देना दोस्तों, क्योंकि ये मोटर से चलेगा तो खराब टूट भी सकता है, इसलिए अच्छा से चिपका देना है। हो गया। तो देखिए दोस्तों, ये सेट हो गया। इसे सूखने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक ये मोटर को हम काट के रखे थे ना दोस्तों, इसको शेप मिला के इसे सेट कर लेते हैं। देखिए ऐसे करके सेट कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, सेट हो गया। इसका नट का सिग्नल मिल गया दोस्तों इसे। अब यहाँ पर नट सेट कर देना है इसे। अच्छा से टाइट कर देना है दोस्तों इसे। जैसे ही अंदर सेट होगा तो बाहर नहीं निकलेगा, इस तरह से टाइट कर देना है। देखिए दोस्तों, ये अच्छा से सेट हो गया। अब ये इसमें सेट हो जाएगा इस तरह से। उससे पहले तो देखिए दोस्तों, इसे हीट कर लेते हैं और इसमें सेट कर देंगे, क्योंकि मैंने सेट किया था तो अच्छा से सेट नहीं हुआ था दोस्तों, इसलिए हम इसे फिर से हीट करेंगे और तब फिर भी सेट करेंगे, फिर से सेट करेंगे इसमें। ये हो गया दोस्तों। अब इस तरह से सेट कर देंगे इसमें। ये देखिए एकदम आसान तरीके से सेट हो गया। देखिए दोस्तों, एकदम आसान से सेट हो गया। इसे अवश्य करके देते हैं। देखिए सेट हो गया। गैस को कम कर देते हैं, इसे खोल लेते हैं। उल्टा करके सेट करेंगे दोस्तों तो बड़ा दिक्कत होगा, इसलिए हम पहले ही इसे सेट कर लेते हैं। सेट कर लिया। अब इसे ऐसे ही करके धर देते हैं। देखिए दोस्तों, हो गया सेट। देखिए दोस्तों, चल रहा है, हो गया इस तरह से। देखिए यहाँ पर हम चलाते हैं, ऊपर से चल रहा है। ये हो गया दोस्तों 1 नंबर। देखिए ये सेट हो गया दोस्तों। इसे आप चाहे तो यहाँ पर फेविक्विक मार सकते हैं। फेविक्विक मार दीजिएगा तो उखड़ेगा नहीं दोस्तों। वैसे भी बहुत टाइट है, नहीं उखड़ेगा।
फिर भी आप चाहे तो मार सकते हैं, यहाँ पे भी मार देना है। तो देखिए दोस्तों, इसका अंदर भी हम फेविक्विक मार दिए हैं, फेविक्विक मार दिए, यहाँ पे भी मार दिए। ये दोस्त मजबूत हो गया। बंद करिए। तो दोस्तों स्विच के वायरिंग कर लेते हैं हम अभी। स्विच के काटने के लिए नाप के और इतना हम काट देते हैं। हमारे पास नापने वाला नहीं था दोस्तों, इसलिए हम ऐसे ही करके नाप लेते हैं। देखिए दोस्तों, ऐसे करके अब इतना बड़ा काट लेंगे। इसके लिए हम सोल्डिंग ही आयरन को काटेंगे दोस्तों यहाँ पर। दोस्तों हो गया इस तरह। तो देखिए दोस्तों, मैंने स्विच और ये सेट कर दिया है। अब इस पर फेविक्विक मार देते हैं, अच्छा से टाइट हो जाएगा इसलिए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसका कनेक्शन कर लिया। ये डोंगल में से, ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हम लगाएंगे चार्जर, ऐसे वाला फोकस नहीं वाला। हाँ, यहाँ से हम चार्जर लगाएंगे ऐसे करके दोस्तों, यहाँ से लगा देंगे। और यहाँ से एक तार डायरेक्ट माइनस वाला डायरेक्ट मोटर में चल जाएगा, और एक तार यहाँ से स्विच में जाएगा, और स्विच के अंदर से बाद में यहाँ मोटर में आएगा। एकदम आसान कनेक्शन है दोस्तों, आप कर लेंगे अपने आप से, हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, इस मोटर को कनेक्शन इस तरह से करना है। ये माइनस प्लस उल्टा हो जाएगा तो ये इस गरे नचने लगेगा। इस तरह से करना है जैसे इस गरे नचे, उल्टा नहीं नचे। इस तरह से वायरिंग करना है दोस्तों, प्लस माइनस आप सबको मिला के। देखिए दोस्तों, ये हो गया। आप देखिए, हम स्विच टाइप को देखते हैं। देखिए दोस्तों, आप सब इसका साउंड भी सुन सकते हैं। देखिए दोस्तों, हो गया। देखिए दोस्तों, ये इस तरह से नचना चाहिए, ये इस तरह से नचना चाहिए। जब तब इसका धार है, यहाँ से कटेंगे, इसको कटेगा तो काम करेगा दोस्तों। ये हमारा मोटर ज़्यादा पावर का नहीं है दोस्तों, इसलिए ज़्यादा अच्छा से काम नहीं करेगा। आप इस मोटर के सटा पे दूसरा भी मोटर सेट कर सकते हैं। ये छोटा मोटर है दोस्तों, 5 से कितना बोलता है, ऐसे मोटर है। और आप चाहे तो बड़का मोटर सेट कर सकते हैं। चलो आप इसको, इसका उठा दो, इसका कवर लगा लेते हैं। ये इसे सेट कर देते हैं। ये इस तरह से सेट करने के दोस्तों, ये अड़ जाएगा और गिरेगा नहीं, इसलिए इस तरह से सेट कर देंगे। अब इस पर हम फेविक्विक मार देते हैं। दोस्तों, इसको मजबूत करने के लिए, अच्छा करने के लिए हम ग्लू गन इस पर मार देते हैं। ग्लू गन अच्छे इस पर लगा देते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब ये अच्छा से सेट हो गया। अभी हम मजबूत भी हो गया दोस्तों। देखिए दोस्तों, अच्छा से सेट हो जाएगा। अब ये नहीं उतरेगा। ये देखिए दोस्तों, आप चाहे तो यहाँ से भी ग्लू गन मार सकते हैं, मगर मैं नहीं मारूंगा दोस्तों। हो गया। अब इसका आप ढक्कन चाहे तो कोई भी लगा सकते हैं, कोई भी प्लास्टिक का टुकड़ा सुकड़ा इस पर लगा दीजिएगा ढक्कन। मेरे पास नहीं ढक्कन था। आप जो लाया लब का लेंगे ये दोस्त, तो उसमें ढक्कन देगा कि नहीं देगा तो मुझे पता नहीं। हो गया दोस्तों, आप इसको टेस्टिंग करते हैं। देखिए दोस्तों, ये 12 वोल्ट वाला आउटपुट है। यहाँ पर दिख रहा होगा दोस्तों आप सबका। ये देखिए, ये 12 वोल्ट का चार्जर है। इसे हम बोर्ड में कनेक्शन कर देते हैं। देखिए दोस्तों, कनेक्शन हो गया। अब इसे यहाँ पर मैंने दोस्तों कनेक्शन करा है यहाँ के। ये दोस्तों सेट करा था हम, इस पर इस तरह से सेट कर देना है। सेट करने के बाद अब इसमें देखिए दोस्तों, ये आप सबको पता होगा दोस्तों, ये मोटर ज़्यादा पावर का नहीं है, इसलिए मैंने टुकड़ा टुकड़ा कर लिया है। टुकड़ा टुकड़ा कर लिया है। टुकड़ा टुकड़ा करके इसमें धरते हैं। चटनी बनाते हैं दोस्तों इसको। अब हम टमाटर और मिर्ची धर दिया दोस्त, थोड़ा नमक धर देते हैं, और थोड़ा इसमें तेल नहीं धरेंगे। हो गया दोस्तों। अब इसे झपने के लिए मेरे पास ढक्कन नहीं था, यही लेके झप लेंगे। अब इसको ऑन करते हैं।